क्या होगा अगर आपका पसंदीदा पार्क रातों रात गायब हो जाए और उसकी जगह कंक्रीट ले ले? ये कोई कहानी नहीं है, ये गुरुग्राम की वास्तविकता है। एक समय था जब गुरुग्राम नदियों, चमकती झीलों और हरे भरे पहाड़ियों का एक पैचवर्क था। आज की बात करें तो ये जल निकाय ज्यादातर गायब हो चुके हैं, भूखे रियल एस्टेट और अंतहीन ट्रैफिक के नीचे दब गए हैं। कल्पना कीजिए कि एक स्पंज में इतना सीमेंट भरा हुआ है कि वह एक भी बूंद पानी नहीं सोख सकता। इसलिए जब बारिश होती है थोड़ी सी भी, शहर मिनटों में जलमग्न हो जाता है। सहेबी नदी अब एक भूतिया नाला, मॉल और अपार्टमेंट के नीचे छिपा हुआ। आधिकारिक रिपोर्टों के अनुसार लगभग 379 जल निकाय गायब हो चुके हैं। जहां तालाब कभी बारिश को सोखते थे, अब वहां सिर्फ पक्की सड़क है। पहाड़ियों को समतल करने और पेड़ों को काटने के बाद जमीन अब और पानी नहीं पी सकती। इसलिए हर मानसून में सड़कें पानी के नीचे गायब हो जाती हैं और पड़ोस पार्किंग लॉट में बदल जाते हैं। विशेषज्ञ चेतावनी देते हैं, जब तक हम आर्द्र भूमियों और पेड़ों को वापस नहीं लाते, गुरुग्राम की बाढ़ और धूल भरी आंधियां केवल और खराब होंगी। यहां सवाल है, क्या भारत के सबसे अमीर शहरों को विकास के लिए प्रकृति का बलिदान देना चाहिए? हमें टिप्पणियों में बताएं।